ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा फेसबुक पेज ज़रूर जाकर लाइक कीजिएगा और इंस्टाग्राम सबके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज़रूर फॉलो करें, लाइक करें हमारे पेजेस को एंड कीप सपोर्टिंग। हेलो अस्सलाम वालेकुम सब्सक्राइबर फैमिली, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। ठीक तो ना। वेरी वार्म वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम अनदर फूड ब्लॉग के साथ हाजिर हूँ और आज हम आए हैं जनाब इकबाल टाउन के इलाके में वहदत रोड पर, जहाँ पर एक माजा रिका के नाम से रेस्टोरेंट है। आए मजे आए। आज हम आपको प्लेटर ट्राई करवा कर बताएंगे कि वो कितना मज़े का है और उसमें क्या क्या प्राइसेस हैं। चूँकि कोरोना की वजह से जो है इंडोर डाइनिंग दोबारा से क्लोज़ हो चुकी है, अब आउटडोर सिटिंग के साथ काम होगा। हम ऑर्डर करते हैं जनाब प्लेटर और फिर आपको भी दिखाते हैं। 1 hour later. मज़ा आया। ये था जी प्लेटर और बहुत ज़्यादा मज़ा आया जनाब। खाली शवारमा और उसके प्लेटर में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है और अच्छा हमको सिखा रिया है। यहाँ का प्लेटर पूरे लाहौर में सबसे बेस्ट है। आप ज़रूर आकर यहाँ ट्राई कीजिएगा। यहाँ के एड्रेस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। नहीं जी, आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। खत्म, टाटा, गुड बाय। If you like this video, thumbs up, subscribe to the channel, hit the bell icon, stay safe, stay happy, and I will meet you tomorrow in the next vlog inshallah ta'ala. Take care yourself, goodbye. Allah Nigeban.